अस्सलाम वालेकुम गाइज़, क्या हाल है। उम्मीद है आप सब लोग ठीक ठाक होंगे। गाइज़ आज के इस वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं कि अपना जो वॉइस है वो कैसे हम क्लियर कर सकते हैं, प्रोफेशनल उसे बना सकते हैं। उसमें जो नॉइस होती है वो कैसे हम लोग रिमूव कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। सबसे पहले आपने अपने मोबाइल में गूगल को ओपन कर लेना है, ठीक है। उसके बाद आपने सर्च बार में इधर लिखना है एडोब पोस्टकार्ड AI लिख के आपने ओपन कर लेना है, ठीक है। उसके बाद जो फर्स्ट वेबसाइट आएगा आपने उस पर क्लिक कर लेना है, ठीक है। इस तरह इधर से मैं इसको ओपन कर लेता हूँ। उसके बाद आपने साइन इन कर लेना है, ठीक है। मैंने साइन इन किया हुआ है तो आपने साइन इन करना है और उसके बाद आपने गो टू एनहेंस स्पीच पे क्लिक कर लेना है इधर से, ठीक है। उसके बाद क्लिक करने के बाद आपने ये जो आपको दिखाई दे रहा है चॉइस फाइल, तो आपने इस पर क्लिक कर लेना है। इधर से जस्ट आपने अपना फाइल चॉइस कर लेना है, जो आपका वॉइस रिकॉर्ड हो आपने उसको ऐड कर लेना है। तो मैं इसमें ऐड कर लेता हूँ। ये देखें जस्ट ये थोड़ा टाइम लगाएगा, जस्ट 1-2 मिनट में ये हो जाएगा। मैं आपको ये इसका वॉइस सुनवाता हूँ। तो डियर जैसे ही हमने थोड़ा वेट किया तो हमारा ये ऑडियो इसमें ऐड हो गया। अभी मैं आपको ये सुनवाता हूँ कि इसमें कौन सा नॉइस था, ठीक है। अस्सलाम वालेकुम गाइस, क्या हाल है। उम्मीद है आप सब लोग ठीक ठाक होंगे। गाइस आज के इस वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं कि अपना जो वॉइस रिकॉर्ड है वो कैसे क्लियर और प्रोफेशनल बना सकते हैं। तो चलिए हम सीखते हैं कि कैसे हम लोग इसको प्रोफेशनल बना सकते हैं। अभी इसको आप दोबारा सुनिएगा, इसको मैं इनहेंस में लगाता हूँ, ठीक है। अभी आप दोबारा सुने थोड़ा। अस्सलाम वालेकुम गाइस, क्या हाल है। उम्मीद है आप सब लोग ठीक ठाक होंगे। गाइस आज के इस वीडियो में हम लोग सीखने वाले कि अपना जो वॉइस रिकॉर्ड है वो कैसे क्लियर और प्रोफेशनल बना सकते हैं। तो चलिए हम सीखते हैं कि कैसे हम लोग इसको प्रोफेशनल बना सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम। तो इंशाल्लाह वीडियो आपको अच्छा लगा। अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।